तो भाई सारा काम कंप्लीट इन ट्रैक्टर का। तो भाई लेना आ रहे हैं और गार्ड पे कवर हो रही है, इसके पेंट की क्वालिटी चेक करो पहले दो, फिनिशिंग का मिनट लग रहा है। और ये शो नीचे से कवर होगी, लाइट वगैरह सारा काम कंप्लीट हो गया ट्रैक्टर का। तो ये दूसरा ट्रैक्टर होगा। भाई ने भी शौक था ट्रैक्टर तैयार करवा रखे हैं, बाकी पायदान ना कमी थी तो इनने अपनी पूरी करवा ली। इस पर भी अपना कॉन्टैक्ट नंबर होगा भाई। तीनों ट्रैक्टर अपना के अंदर कम्प्लीट हो गए। ये देखो फार्म ट्रैक 60 ये भी कंप्लीट हो गया। और कमेंट करके बताइए भाई कौन से ट्रैक्टर की लुक बढ़िया आई, 60 की या 855 आई। वीडियो अच्छी लगी तो भाई वीडियो ज़्यादा शेयर करियो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए भाई, ताकि आपको अगली वीडियो जल्द से जल्द मिल सके। धन्यवाद साथियों। शायद